अम्मी बचाओ, मैं गिर रहा हूं। आसमान में एक नन्ही सी चीख गूंजी और एक छोटा सा तोता अपने परों पर काबू खो बैठा। कुछ लम्हे पहले ही उसकी माँ ने प्यार से कहा था, बेटा अकेले मत उड़ो, दुनिया बहुत खतरनाक है। लेकिन नाफरमान बच्चे ने हंसते हुए जवाब दिया, अम्मी मैं मजबूत हूं, मुझे कुछ नहीं होगा। वो उड़ा, ऊंचा और भी ऊंचा। अचानक एक सियाह साया उसके ऊपर मुंडलाया। बाज। डर से उसका दिल कांप गया। वो चीखा, अम्मी। माँ तोती बिजली की तरह उड़ी, अपने बच्चे के सामने दीवार बनकर खड़ी हो गई। बाज ने हमला किया। माँ जख्मी हो गई मगर बच्चे को बचा लिया। नीचे जमीन पर कांपते हुए बच्चे ने आंसुओं में कहा, अम्मी मैंने नाफरमानी की और आपको दर्द दे दिया। माँ ने कमजोर आवाज में कहा, बेटा माँ की बात न मानने की सजा अक्सर आंसू होते हैं। सबक, नाफरमानी लम्हों की जिद है मगर पछतावा उम्र भर का। और दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।